तो गाइस दिन रात गेम खेलने के बाद मुझे मिल चुका था वुडपीकर में इंडिया टॉप 70 का टाइटल। वुडपीकर के साथ मैं चलाता हूँ यूएमपी, इसलिए उसमें मैं इंडिया में टॉप 100 में आ चुका हूँ, आप लोग देख सकते हो। और मैं ज्यादातर सोलो खेलता हूँ। फिर देखो मेरे साथ क्या हुआ।